सो हाय गाइस, दिस इज़ मी योर होस्ट यग। वेलकम टू माय चैनल पीसी टेक गेमर। तो आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाली है क्योंकि आज हम अनबॉक्स करेंगे ज़ेबलॉन एक्सज़ेप के 20 कीबोर्ड। तो चलिए शुरू करते हैं। रिव्यू की बात करें तो मैंने इस कीबोर्ड को 6 दिन तक फुली यूज़ किया, गेम्स खेले, बहुत वीडियोस देखी, एडिटिंग की। मेरे को कोई दिक्कत नहीं आ रही थी, लेकिन 6 दिन के यूसेज के बाद अचानक से इसकी बैक स्पेस की काम करना बंद कर दी। मेरे को पता नहीं हुआ क्या हुआ। मैंने कंप्यूटर को रिस्टार्ट भी करके देखा, लेकिन वो की नहीं काम कर रही थी। तो मैं समझ गया इसकी की लाइफ बहुत गंदी है। चलो ठीक है, की लाइफ बहुत गंदी है, लेकिन इसकी बिल्ड एंड कहते हैं डिज़ाइन क्वालिटी मेरे को बहुत औसम लगी। इसके डिज़ाइन जो दिया गया है, जो इसका टेक्सचर दिया गया है, वो ओपी है, इसमें नो डाउट है। लेकिन इसकी की लाइफ बहुत गंदी होने की वजह से मेरी तो बैक स्पेस ही क्या तो ख़राब हुई थी। आपकी कोई भी काम करना बंद कर सकती हैं। तो मैं रेकमेंड करूँगा कि आप इस कीबोर्ड को ना ही लीजिए, मतलब ले सकते हैं, बस आप इसको अच्छे से यूज़ करके देखिए 3-4 दिन। अगर इस पे कोई इशू आता है तो आप इसको फ़ौरन रिटर्न कीजिए। अगर कोई इशू नहीं आता है तो आपका ये 4 से 5 महीने तक बहुत अच्छे से काम करा देगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन अगर आपको 3-4 साल चलाना हो तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप 1000 तक के बेसिक कीबोर्ड ले लें। जैसे कहते हैं मेम्बलिन कीबोर्ड हो गया, सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड हो गया, जिनको टाइपिंग करनी है। और गेमिंग कीबोर्ड भी 1000 के अंदर बहुत अच्छे अच्छे गेमिंग कीबोर्ड्स आ जाते हैं। तो मैं आपको यही बोलूँगा कि आप उन कीबोर्ड की ऊपर जाएं, और ये 500 के नीचे वाले कीबोर्ड्स मत ही लीजिए। अगर आपका बजट बहुत कम है तभी लीजिए। तो चलते हैं, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो बाय बाय।